आज हम एक ऐसा टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो टॉपिक हमारा सामने में रोज़ आता है, लेकिन हम उसको समझ नहीं पाते हैं और रिटर्न दे देते हैं। अभी मार्केट में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो है साउंड सेक्शन का है। जितना भी मोबाइल आता है मैक्सिमम मोबाइल में साउंड का प्रॉब्लम रहता है। और प्रॉब्लम फिर क्या है, टोटली ज़ीरो साउंड वो भी नहीं है। किसी किसी सेट में टोटली ज़ीरो साउंड है, किसी किसी में साउंड सही आता है लेकिन साथ में थोड़ा होमिंग रहता है, थोड़ा मतलब कि नॉइज़ ज़्यादा रहता है। और किसी किसी में जब हम साउंड को बढ़ाते हैं तभी नॉइज़ जो है फटना चालू हो जाता है, फट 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 आवाज़ आना चालू हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम में क्या होता है, वीडियो को एक बार आप पूरा देखिएगा, लेकिन इतना कंफर्म कहेंगे कि वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो आपका जो समय है वो कभी बर्बाद नहीं होगा। किसके लिए? जो काम में फेल्योर हो जाता है उसके लिए कभी समय उसका बर्बाद नहीं होगा। तो आज हम बात करते हैं साउंड सेक्शन के बारे में, और साउंड सेक्शन के बारे में बात करते करते एक इम्पोर्टेंट टॉपिक भी बताऊंगा जो आप एक बार उसको समझेंगे तब आपको पता चलेगा कि आप क्या गलती करते हैं जिस कारण मोबाइल जो है आपका रिटर्न जाता है। देखिए, दीपावली, होली, हर कोई पर्व साल में एक बार ज़रूर आ जाएगा, लेकिन आपका दुकान से अगर एक कस्टमर गलती से अगर रिटर्न चला गया ना, वो आपका पास और दोबारा नहीं आएगा, क्योंकि वो आपका पास फर्स्ट टाइम आया है और फर्स्ट टाइम में ही रिटर्न चला गया, तो वो आपका पास और दोबारा कभी काम लेके नहीं आएगा। इसलिए वीडियो को थोड़ा सा गौर से लीजिएगा। जो बेसिक स्टूडेंट है, मतलब बेसिक बोलने से जो कि मोबाइल लाइन में नया है, यूट्यूब देख देख के काम चालू किया है और सिर्फ कॉम्बो चार्जिंग पिन और स्पीकर माइक ये सब लगाना मालूम है, लेकिन आगे वो काम भी सीखे हैं कहीं, लेकिन यूज काम को प्रॉपर बोर्ड में काम नहीं कर पा रहे हैं। आज का वीडियो सिर्फ वही लोग के लिए है और टॉपिक छोटा सा है। टॉपिक है साउंड सेक्शन का बारे में, और साउंड सेक्शन से मैं आपको बेसिक का बारे वीडियो भी दूंगा बोला था। आज का पहला वीडियो होगा आपके लिए बेसिक का। हर कोई बेसिक में कंपोनेंट्स पढ़ाता है। पहला जो कोर्स होता है, कोर्स में मोबाइल कोर्स में पहला टॉपिक होता है कंपोनेंट्स का, और मैं आपको वही कंपोनेंट्स का बारे में ही आज मैं बताऊंगा। मतलब रजिस्टर, कैपेसिटर ये सब मैं नहीं बताऊंगा। मेरा कंपोनेंट्स सिखाने का तरीका है, उसका बारे में नॉलेज देने का तरीका है वो अलग है। क्या होता है कि आप कहीं भी ऑनलाइन का मौका मिलता है कम पैसा में ऑनलाइन, तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर लेते हैं, या तो ऑफलाइन आप वहाँ पे ज्वाइन कर ले। ज्वाइन करने के बाद जब वहाँ पहला दिन कंपोनेंट्स चालू होता है तब आपका माइंड में एक ही चीज़ आता है कि ये रजिस्टर, कैपेसिटर और डायोड, ये तीनों का बारे में हमको पहले से मालूम है, और हमको इसका बारे में तो कुछ मालूम करना ज़रूरी नहीं है। हमको सिर्फ मालूम करना है कि फॉल्ट फाइंडिंग कैसे होता है। लेकिन मैं आपको जो कंपोनेंट्स के बारे में बताऊंगा वो अलग से पूरा हटके होगा, तब आप समझ पाएंगे कि कंपोनेंट्स कितना इम्पोर्टेंट है। और कहीं भी कोर्स करने जाते हैं तो पहले कंपोनेंट्स क्यों सिखाया जाता है। तो पहला आज का टॉपिक जो है साउंड सेक्शन का बारे में, और पुराना जो मैं डिस्कस अभी बताया उसको साइड करके हम सिर्फ साउंड सेक्शन को पहले चालू करते हैं, तब हम समझ पाएंगे। क्योंकि साउंड सेक्शन का बारे में मेरा पास एक फ़ोल्ड आया था, जो फ़ोल्ड 2-4 जगह से रिटर्न होके आया, और वो फ़ोल्ड मैं सिर्फ 3 मिनट में बना दिया, क्योंकि मेरे को मालूम नहीं था कि इतना जल्दी बन जाएगा और छोटा सा फ़ोल्ड है। तो 2-3 जगह से जब रिटर्न आया तो मैं सोचा कि ये बड़ा फ़ोल्ड होगा, तो और उसका मैं वीडियो नहीं बना पाया। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे था, प्रॉब्लम क्यों आया और प्रॉब्लम को किस तरीके का सॉर्ट आउट किया गया, इस वीडियो में मैं उसका पूरा डिटेल्स आपको मैं डायग्राम का माध्यम से बताऊंगा। तो पहले हमारा जो साउंड सेक्शन होता है, साउंड और एक ग्राउंड का लाइन जरूरत पड़ता है। ऐसे इसका जो D3 है वो ग्राउंड है, और यहाँ पे 2 IC का पिन है वो भी ग्राउंड है। मैं पहले से उसको ग्राउंड बना दिया हूँ। और मीडियाटेक में क्या होता है, VPH को VSYS का नाम में YS नाम में रहता है। तो VPH यहाँ से इन होता है IC के लिए, तब एक रजिस्टर लगे रहता है, और सीधा साउंड का जो IC है उसका 2 पिन में जाता है, B3 और A3। यहाँ पे आ गया सप्लाई। जब सप्लाई आ जाता है तब क्या होता है, साउंड सेक्शन में एक पॉजिटिव रहता है, एक नेगेटिव रहता है। वो जो पॉजिटिव नेगेटिव, आप ये जो ग्राउंड है, ये ग्राउंड का साथ उसका कुछ लिंक नहीं है। ये जो पॉजिटिव है आप जो देख रहे हैं, वो पॉजिटिव का साथ ये जो पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव
और ये जो ग्राउंड है इसका साथ अभी साउंड सेक्शन में जो ग्राउंड चले, सॉरी नेगेटिव और पॉजिटिव चलेगा वो अलग है। ये आपको पहले ध्यान में रखना जरूरी है। तो एक कैपेसिटर ज़्यादातर साउंड सेक्शन में क्या होता है कि कैपेसिटर का बहुत रोल है, क्योंकि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का बहुत ज़रूरत पड़ता है और फ्रीक्वेंसी का हिसाब से ही साउंड जो है लेन देन का काम होता है। जिसे हम लोग माइक में बोलते हैं, ऑपोजिट में जो बैठा हुआ है वो स्पीकर से सुनता है, तो ये साउंड का लेन देन चलते रहेगा। तो इसलिए वो क्या होता है कि D2 से निकल के एक कैपेसिटर का जरिया से C1 पे चल जाता है, उसी तरह D1 से निकल के B1 में एक कैपेसिटर का जरिया से चल जाता है। तो ये तो हो गया साउंड सेक्शन को रनिंग करने का टाइम में पहले जब सप्लाई आ जाता है, ग्राउंड मिलता है, तब एक पॉजिटिव और नेगेटिव लाइन अपना अंदर में पावर एम्पलीफायर जनरेट करना आईसी का पहला काम होता है, वो चालू होता है। लेकिन आईसी का बाकी जो काम है अभी स्टार्ट होने वाला है। तो जबकि VSYS आ रहा है तो उसको भी एक कैपेसिटर से ग्राउंड मिलेगा। उसका बाद जब रजिस्टर से इधर आता है तो आईसी का सेफ्टी के लिए भी एक कैपेसिटर ग्राउंड होता है, ताकि कुछ दिक्कत हो तो पहले ये कैपेसिटर उड़ जाए और आईसी खराब ना हो। लेकिन ये चीज होने का बाद काम नहीं होता है, उसका बाद जरूरी पड़ता है मेन चीज। जैसे एक लाइन होता है जो कि साउंड आईसी को चालू करने के लिए जरूरत पड़ता है, वो है ऑडियो लाइन आउट लाइन इन। तो ये जो है AULOLN, ये जो लाइन है ऑडियो लाइन आउट लाइन इन, ये जो लाइन है ये जरूरत, सॉरी लाइन इन नहीं है, लाइन नेगेटिव है। ऑडियो लाइन आउट लाइन नेगेटिव, ये जो लाइन है ये आता है पावर आईसी से। अब ये पावर आईसी से क्यों आता है? अब यहाँ पे ऐसा कोई चीज नहीं है कि कारण नहीं है कि पावर आईसी आपको सप्लाई देगा, यहाँ पे समझने वाला चीज है। तो पहला जो आईसी है, ये आईसी में ऐसा कुछ नहीं है कि पावर आईसी आपको देगा। देने के लिए कौन चाहिए? सीपीयू जब तक कुछ बोलेगा नहीं, पावर आईसी किसी को कुछ देगा नहीं। तो उसी तरह ऑडियो लाइन आउट लाइन पॉजिटिव भी एक लाइन है, क्योंकि यहाँ पे देखिए नीचे में ये जो कैप है, नीचे में ये दोनों कैप में पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में मैं डिस्कस किया पहले। ये जब बन जाता है तब क्या होता है कि ये दो लाइन का जरूरत पड़ता है। तो ये दोनों लाइन फिर कैसे आता है इसको हम समझेंगे। ये दोनों लाइन पहले क्या होता है कि आके आईसी से कनेक्ट होता है, लेकिन यहाँ पे एक जरूरी चीज है, इसको पहले थोड़ा क्लियर कर देते हैं। ये दो कैप है। अब ये जो लाइन है आईसी से कनेक्ट है। आईसी का अंदर में डायोड, ट्रांजिस्टर, मॉसफेट ये सब लगे रहता है। मतलब डायोड जहाँ पे है वहाँ पे जीआर मिलना कंपलसरी है। तो डायोड से ये जब लाइन रजिस्टर से हो के आपका कैपेसिटर पे लगा है, मतलब इस जगह पे ये दोनों पॉइंट पे आपको जीआर मिल ही जाएगा एक चीज। लेकिन अब इस साइड में पावर आईसी का जीआर मिलेगा, क्योंकि ये लाइन पावर आईसी से आता है। तो मेरा कहने का बात आप लोग का थोड़ा सा समझ में नहीं आएगा, मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं। देखिए यहाँ पे मैं बोलना चाहता हूं, कैपेसिटर का अपना जीआर नहीं होता है, रजिस्टर का अपना जीआर नहीं होता है। जीआर होता है तो डायोड का होता है। तो ये लोग डायोड का ही जीआर को शो करते हैं। तो डायोड का जीआर को अगर ये लोग अगर ये लाइन डायोड का जीआर को शो करते हैं तो हम इसको कैसे क्लियर कर पाएंगे? देखिए पावर आईसी से जीआर आया जो कि ये कैपेसिटर में मालूम पड़ेगा। अब साउंड आईसी से जो जीआर आया वो इस साइड में मालूम पड़ेगा। अगर इन केस किसी भी कारण अगर पावर आईसी से डिस्कनेक्ट हुआ तो यहाँ पे जीआर नहीं आएगा, लेकिन यहाँ जीआर आएगा। तो जाहिर से बात है कि हमको कंपोनेंट्स का नॉलेज रहना जरूरी है। कंपोनेंट्स का नॉलेज रहेगा तब हम जान पाएंगे कि ये जो लाइन है किस काम में आता है और अब इसको हम कब कैसे चेक करेंगे। तो अगर हम ये कैपेसिटर को उठा देते हैं तो दोनों साइड का हम लाइन को चेक कर सकते हैं। अगर कैपेसिटर लगा हुआ हाल में भी अगर चेक करेंगे विदाउट उठा के भी, तब भी हम दोनों आईसी के बारे में डिटेल्स जान पाएंगे, क्योंकि इस साइड में पावर का जीआर आएगा और इस साइड में साउंड आईसी का जीआर आएगा एक चीज।
जहाँ पे कैपेसिटर लगा रहता है उस साइड जैसे सीरीज में लगे रहता है, तो इस साइड में जो वोल्टेज आएगा वो इस साइड में सिग्नल का हिसाब से आएगा, क्योंकि ये कैपेसिटर का अपना जीआर नहीं होता है। तो इस साइड में जो आएगा वोल्टेज इस साइड में वो सिग्नल का हिसाब में यहाँ पे आईसी पे इन करेगा। अब चलते हैं मेन बात को समझने के लिए। पावर आईसी तो वोल्टेज देता है सिर्फ जब तक सीपीयू कमांड करेगा तब। तो अब पावर आईसी कैसे यहाँ पे दे रहा है तो उसको पहले समझते हैं। तो पावर आईसी को A4 से क्या होता है, एक जीपीआईओ लाइन, ये जो जीपीआईओ लाइन है ये पावर आईसी को हेल्प करता है ऑडियो नेगेटिव और ऑडियो पॉजिटिव बनाने के लिए। ये हेल्प करता है जब जीपीआईओ स्पीकर एनेबल यहाँ पे सीपीयू से इन होता है, सीपीयू से यहाँ पे A4 में इन होता है, तब क्या होता है कि आपका जो A4 आने का बाद आईसी पे, तब आपका ये जो ऑडियो नेगेटिव और ऑडियो पॉजिटिव दो लाइन है ये लाइन काम करना चालू करते हैं, तब पावर आईसी देता है। उसका पहले नहीं देता है, पहले आएगा इनेबल सीपीयू से तब ये देता है। और एक चीज है, क्या खाली इतने में एक ऑडियो सेक्शन चालू हो जाता है और हम इतना सारा मेहनत करते हैं? वैसा नहीं है, उसको समझेंगे फिर। तो उसका बाद क्या होता है कि स्पीकर आउट होता है। जब ये दोनों लाइन काम करना चालू करते हैं तब स्पीकर जो है आउट हो जाता है। स्पीकर आउट भी होता है जो वो एक नेगेटिव होता है और एक पॉजिटिव होता है, जो कि मैं यहाँ आपको क्लियरली बता दिया हूँ। और एक चीज भी क्लियर कर देता हूँ, स्पीकर जब आउट होता है तब क्या होता है, ये जो रजिस्टर का जैसा दिख रहा है एक्चुअली में कोई इसको लो वैल्यू रजिस्टर बोलता है, कोई इसको कॉइल भी बोलता है। जब स्पीकर टोटली वर्क नहीं करता है तब पहला काम होता है हम स्पीकर को चेक करते हैं, फिर उसके बाद ये टीपी पॉइंट में जीआर को चेक करते हैं, फिर भी नहीं हुआ तो ये कॉइल को चेक करते हैं। इसको लो वैल्यू रजिस्टर भी बोला जाता है। तो अगर ये खराब रहेगा तो आप इसको जंपर कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इतना चीज करने का बाद अगर हमारा नहीं हुआ तब क्या करते हैं, हम आईसी का जो पास में जितना भी कंपोनेंट्स लगा हुआ है, जैसे कि आईसी का सप्लाई लाइन, फिर उसका ऑडियो लाइन नेगेटिव पॉजिटिव, फिर उसका कैपेसिटर का दोनों साइड का जीआर और ये दो कैप को हम पहले चेक कर लेते हैं। इतना चेक करने का बाद भी अगर नहीं होता है तब क्या किया जाता है ना, आईसी को उठा के उसका पेड वैल्यू लेते हैं। अगर पेड वैल्यू सही आया तब क्या करते हैं, फिर नया आईसी डाल के देखते हैं। तभी अगर सेम प्रॉब्लम होता है तब क्या होता है ना, पावर आईसी रिवॉल्व। उसका बाद भी अगर सॉल्व नहीं होता है फिर नेक्स्ट स्टेप को देखते हैं। उसका बाद अगर सॉल्व नहीं होता है फिर नेक्स्ट स्टेप जो है हमारा ये पॉजिटिव लाइन ये नेगेटिव लाइन हो गया, फिर नेक्स्ट स्टेप एक बार हम चेक कर लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप आता है यहाँ पे, और नेक्स्ट स्टेप जो है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ऑडियो सेक्शन में। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं, ये पूरा सेक्शन आपका ब्लूटूथ हुआ, वाईफाई हुआ। एक चीज है कि बोर्ड में हमको ज्यादातर कैपेसिटर देखने को मिलता है। कैपेसिटर तो हम बजर मोड में चेक कर लेंगे, लेकिन फिर भी हम बजर मोड में चेक करने के बाद हम क्यों प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट नहीं कर पाते हैं, ये सबसे जानने वाला चीज है। तो कैपेसिटर का बाद फिर ज्यादा देखने को मिलता है वो है रजिस्टर, उससे कम आता है फिर डायोड। तो यहाँ पे एक कंपोनेंट्स का डिटेल्स, जैसे कैपेसिटर पूरा बोर्ड में रहता है, हम चाहते तो पूरा बोर्ड का कैपेसिटर को एक ही दफे चेक करके उसको क्लियर कर देते। तो लेकिन कैपेसिटर जब शॉर्ट नहीं है, आईसी प्रॉब्लम नहीं है, रजिस्टर प्रॉब्लम नहीं है, वीपीएच लाइन वीएस लाइन हमारा ओके है, पावर आईसी रिवॉल्व हो गया, सीपीयू रिवॉल्व हो गया, तब क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए तब क्या प्रॉब्लम होता है, एक B2 से एक लाइन निकलता है और वो लाइन एक रजिस्टर का माध्यम से हो जाता है ग्राउंड, और एक रजिस्टर का माध्यम से सीधी पावर आईसी से कनेक्ट करता है। ये देखिए यहाँ पे ये है एलडीओ लाइन, पावर से सीधा ये लाइन जाता है एक रजिस्टर पर। रजिस्टर का दूसरा साइड से डिवाइडेड सर्किट बन गया और हो गया ग्राउंड, और ये लाइन कहाँ जाएगा, सीधा आईसी पे। अब जहां पे रजिस्टर डिवाइडेड सर्किट बनता है, मतलब जाहिर सा बात है कि वहां से एक लाइन जरूर सीपीयू पे जाएगा,
ये तो हम पहले से भी जानते हैं। एक लाइन सीपीयू पे जाएगा, तो सीधा सा एक लाइन सीपीयू पे दे दिए। तो अब प्रॉब्लम हमको क्या होता है कि ये जो डिवाइडेड सर्किट है, तो यहाँ पे एक आईसी का जीआर, किसका, साउंड आईसी प्लस सीपीयू, इस चीज को समझना जरूरी है। सीपीयू से अगर डिस्क ड्राई सोल्ड हो जाता है तब भी ये जो लाइन है काम नहीं करेगा, लेकिन जीआर आएगा। रजिस्टर पे आप चेक करेंगे जीआर आएगा, किसका, ना साउंड आईसी का जीआर आएगा, क्योंकि ये जो लाइन है साउंड से भी कनेक्ट है, आईसी से भी कनेक्ट है। अब अगर मान लीजिए कि पावर आईसी से डिस्कनेक्ट है, यहां समझने का चीज, अगर पावर आईसी से डिस्कनेक्ट हो गया और सीपीयू से कनेक्ट है तब भी यहां पे जीआर आएगा। तो जहां कहीं ना कहीं ये जो प्रॉब्लम है आपको समझना पड़ेगा कि साउंड आईसी प्लस सीपीयू इजिकल टू इसका जो जीआर होगा वो सबसे हाई होगा। मतलब जैसे हम पहले कहीं भी जगह अगर चेक करते हैं तो जीआर को अगर 300 जीआर से जीआर हो गया तो हम लोग उसको अगर ओके मानते हैं, तो इस जगह में 300 का भी हम ओके नहीं मान सकते हैं, क्योंकि उस जगह में 2 आईसी है, 2 आईसी का कनेक्ट हुआ है यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं इस जगह पे हमको ज्यादा जीआर मिलेगा, हो सके 450, हो सके 600, हो सके 700, तो इस टाइप का हमको जीआर मिलेगा, तो कहीं ना कहीं डबल मिलेगा। तो यहां से एक चीज क्लियर पता चला, अगर हम आईसी को चेंज कर लिए, सब चेंज कर लिए, पूरा लाइन ओके हो गया, पावर को भी रिवॉल्व कर दिए, सीपीयू को भी रिवॉल्व कर दिए, तब तो सेट ओके हो जाना चाहिए। और इसमें बचा क्या, अभी भी बचा है साउंड सेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वो होता है आईडी। अब ये आईडी क्या है, अब ये आईडी क्या है, इसलिए मैं इसको राउंड ऑफ मार्किंग किया हूं कि ये जो सेक्शन है एक डिवाइडेड सर्किट है, लेकिन इसका जो रोल है, आप यूट्यूब में बहुत दिन पहले, 1-1.5 साल पहले देखे रहेंगे कि डिवाइडेड सर्किट के बारे में यूट्यूब में इतना वीडियो आया था कि हिसाब बाहर। लेकिन डिवाइडेड सर्किट कैसे वर्क करता है वो सब बताता है, लेकिन किस जगह पे है, और वो खाली थर्मल लाइन और आईडी लाइन पे ही वो दिखाते हैं, या तो डीएमडीपी लाइन पे दिखा लेते हैं, लेकिन बाकी कोई जगह में क्यों नहीं बताता है कोई, क्योंकि उसका बारे में आपको बोर्ड में घुसना पड़ेगा, उसका बारे में बर्नियों को समझना पड़ेगा, सर्किट डायग्राम को समझना पड़ेगा, तब आपका काम होगा। तो इसका बारे में थोड़ा सा क्लियर मैं बता देता हूं। और एक लाइन यहां से आप देखिए, एक लाइन यहां से पावर आईसी से, और एक ये जो लाइन गया था यहां से पावर इस रजिस्टर पे गया, फिर यहां से और एक रजिस्टर पे, ये इस रजिस्टर पे गया, फिर यहां से और एक रजिस्टर पे गया, फिर रजिस्टर का दूसरा साइड से क्या हो गया, और एक रजिस्टर पे जाके ग्राउंड हो गया। तो यहाँ पे भी एक डिवाइडेड सर्किट बना और यहाँ पे भी एक डिवाइडेड सर्किट बना। तो ये जो डिवाइडेड सर्किट बना, इसका रीज़न को समझना बहुत ज़रूरी है। और ये जो लाइन है, ये है आपका बोर्ड आईडी 4। अब ये लाइन जो है मोबाइल सेक्शन में, खास करके मीडिया टेक में, ये जो बोर्ड आईडी होता है बीडी, इसका बहुत बड़ा रोल है। बीडी वर्क अगर नहीं करता है, बोर्ड आईडी अगर वर्क नहीं करता है, सेट आपका डेड, कुछ काम में नहीं आएगा। तो बोर्ड आईडी का वैसे 1 2 3 4 5 करके ऐसे बहुत सारा लाइन है। तो ये बोर्ड आईडी को थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं। ये जो बोर्ड आईडी 4 है, ये सीपीयू से आता है। अगर ये लाइन सही नहीं रहेगा सीपीयू का, आप बोलिए साउंड तो कभी वर्क करेगा ही नहीं, क्योंकि अगर ये लाइन बीडी अगर प्रॉब्लम रहता है तो सेट डेड होता है। अगर सेट ऑन है, साउंड सेक्शन वर्क नहीं कर रहा है, बीडी लाइन अगर प्रॉब्लम रहेगा तो साउंड सेक्शन टोटली फंक्शन ही नहीं करेगा, भले सीपीयू जितना कमांड करे। क्योंकि जीपीआईओ जब मिल जाता है आईसी को, तब ये ऑडियो का लाइन ना रेडी हो जाता है। लेकिन ऑडियो का लाइन को, साउंड को स्थिरता, साउंड को लाउड, हाई, लो, बेसी फटने से बचाना और हमिंग साउंड से बचाने के लिए ये लाइन का बहुत ज़रूरी है। अब साउंड सेक्शन में सब तो हुआ, अब ये लाइन को डिटेल्स कर देते हैं। पावर आईसी से एक लाइन आता है, जैसे मान लीजिए कि एक रात को एक बंदा दारू पिया है, अब उसका नशा सुबह उतर गया। सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पे सुन लीजिए, दारू है ना इसलिए ज़रूरी होता है। तो रात को एक बंदा दारू पिया, सुबह उसका नशा उतर गया। तो नशा उतरने का बाद
वो रोड पे चलेगा तो कैसे चलेगा, थोड़ा जितना भी होने से ढीला हाल में चलेगा, उतना फोर्स नहीं होगा। मान लीजिए फिर उसको काउंटर से एक बोतल मिल जाए और वो एक पेग ले लेता है, फिर कैसे चलेगा। तो उसी तरह जब GPIO यहाँ पे इन होता है, यहाँ पे B4 में GPIO इन होता है और ये लाइन काम करना चालू करता है, तब क्या होता है ना, पावर IC एक LDO लाइन CPU से उसको कमांड मिलता है, पावर IC एक LDO लाइन देता है ये रजिस्टर पे और ये रजिस्टर पे। और ये जो LDO लाइन कब किस लिए देता है, ये जो बोर्ड ID 4 है ना, ये बोर्ड ID 4 में मतलब आपका पुल अप करवाने के लिए, पुल अप पुल डाउन जो सर्किट होता है इसका यहाँ पे बहुत रोल है। मतलब एक 1.8 जहाँ पे CPU से एक सिग्नल जा रहा है यहाँ, अब वो धीरे है, अगर उस जगह में एक 1.8 मिल जाएगा तब वो क्या करेगा, और ज़ोर से स्पीड में चलना चालू कर देगा। तो बस इसका काम यही है। तो यहाँ पे क्या दिक्कत होता है, आपको ऑडियो सेक्शन में ये पूरा सेक्शन जितना भी मैं राउंड अप कर रहा हूँ, ये जो पूरा सेक्शन है ऑडियो सेक्शन में आपको एक जगह मिल जाएगा, लेकिन ये जो सेक्शन है इतना सेक्शन आपको ऑडियो सेक्शन में मिलेगा नहीं। इसको क्या करता है ना, कंपनी दूसरा जगह दे देता है, और को देता कहाँ पे है ना, जहाँ पे हमारा जो टीना होता है, पतरी होता है, हम लोग जो सील्ड ओपन करते हैं उस टाइप का जगह में देता है, ताकि आप सील्ड ओपन करने का टाइम में थोड़ा सा मिस्टेक हो, इसका ग्राउंड कट जाए। अब मान लीजिए आप CPU रिवॉल्व कर देने से क्या होगा, ये ऑडियो का लाइन, ऑडियो PA-ID, ऑडियो का पावर एम्पलीफायर ID लाइन और ये BD4 लाइन, ये दोनों लाइन अगर ड्राई सोल्ड होगा तब सेट सही हो जाएगा, अगर नहीं है तब भी ये लाइन ओके। पावर IC चेंज कर दिए या नया आप रिवॉल्व कर दिए तब भी ओके, और बाकी इधर का कंपोनेंट्स भी पूरा ओके हो गया। तो सब अगर ओके है तब क्यों वर्क नहीं करता है, तो उसका रीज़न यही होता है कि ये जो 1.8 का लाइन जब यहाँ पे आ रहा है LDO लाइन, तब इसको क्या करता है ना, ये CPU का सिग्नल को फास्ट करता है। तब ये 1. अगर यहाँ से ग्राउंड से कट गया, डिवाइडेड सर्किट का काम क्या है, अगर जितना भी वोल्टेज इनपुट है वो उसको आधा कर देता है। तो 1.8 अगर आ रहा होगा, यहाँ पे 0.9 तो आना चाहिए, 0.9 तो यहाँ होना चाहिए, ये रजिस्टर और ये रजिस्टर 0.9 तो होना चाहिए। अगर 0.9 का जगह अगर ज़्यादा वोल्टेज आएगा, 1.8 ही आएगा, अगर ग्राउंड कट गया 1.8 अगर आएगा, तब क्या होगा, CPU उसको समझ नहीं पाएगा, साउंड बढ़ाओ तो फटने लगेगा, या तो पूरा साउंड बंद कर देगा, या तो हेमिंग साउंड आना चालू होगा, साउंड ऑन करेंगे तो गां करके इससे जो आवाज़ आता है वो आते रहेगा। तब इसमें आपको क्या करना है, कोई भी कम मोबाइल आपका पास में आए, वो कुछ भी फोल्ड में हो, भले डेड हो चाहे साउंड हो, वाईफाई कुछ, पहले आपको देखना है कि वो सेक्शन, कोई भी सेक्शन में वार्क अगर हुआ है, वो सेक्शन में अगर टीना कोई हटाया है, सील्ड कोई निकाला है, तब वो सील्ड का पास में अगर कोई कंपोनेंट्स है, वो कंपोनेंट्स का GR लेना है। कहीं ना कहीं आपको मिलेगा कि ये जैसे रजिस्टर है, इस साइड पे GR है और इस साइड पे नहीं है। अब ये ग्राउंड से डिस्कनेक्ट हो गया, जहाँ पे मल्टीमीटर में 0 आना चाहिए या तो बजर बजना चाहिए, वहाँ पे क्या हुआ, कुछ नहीं। तो उसको हम अगर ग्राउंड दे देते हैं तो हमारा सेट ओके हो जाएगा। मेरा पास में भी जो आया था उसमें बस सेम प्रॉब्लम यही था कि ये जो ग्राउंड लाइन है कटा हुआ था दोनों रजिस्टर का। अब मैं GR चेक कर रहा हूँ, मेरा जैसा भी हर कोई और कोई दुकान वाला भी चेक किया होगा, वो बस सबको ही चेक कर दिया, या तो नहीं किया भी होगा, क्योंकि ये लाइन जो है सेक्शन से अलग दिया रहता है, साउंड सेक्शन से। तो इसी कारण क्या होता है कि हर कोई कर लिया, बस सब कुछ ख़त्म, लेकिन फिर भी नहीं हुआ। लेकिन मैं एक रजिस्टर मार के 500 रुपया ले लिया। तो इसलिए मैं कहता हूँ, आप कोई भी ऑनलाइन कीजिए चाहे ऑफलाइन कीजिए, कोई भी सेक्शन पढ़िए, उसमें क्या कंपोनेंट्स लगा है पहले उसको समझना जरूरी है, और वो कंपोनेंट्स को GR कौन देता है। अगर वो चीज़ आपको अगर पता चल गया तो आप जान जाएंगे कि ये लाइन में 2 IC से आ रहा है तो यहाँ डबल GR होना चाहिए, यहाँ पे एक डायोड एक्स्ट्रा लगा हुआ है तो वहाँ पे और GR बढ़ जाना चाहिए, यहाँ पे एक ही IC से लाइन जा रहा है तो GR 300 करीब 350 करीबन होना चाहिए, यहाँ पे सिर्फ एक डायोड है तो 250 245 GR होना चाहिए। तो ये चीज़ जब आप अगर समझ जाएंगे
तो आपको कोई भी सेक्शन किसी भी हाल में हो काम करने में अच्छा लगेगा। और तो और सबसे बड़ा चीज़ होता है, आप कोई भी इंस्टीट्यूट में जाएंगे, वहाँ पे कोई भी डेड फ़ोन दे दीजिए, वो लोग तुरंत बना के आपको दे दिया। तो आप सोचते हैं कि अब मैं यहीं पे सीखूंगा तब मेरा नॉलेज बूस्ट होगा, वैसा नहीं है। वो महीना में एक क्लास अगर करते हैं तो 12 महीना में 12 क्लास, और एक क्लास में अगर एक दिन भी वो कंपोनेंट्स का बारे में पढ़ाते हैं तो 12 महीना में 12 बार वो पढ़ाए। 2 साल अगर वो पढ़ाए तो 24 महीना हो गया, मतलब उनका दिमाग में कंपोनेंट्स का लाइन पूरा बैठ गया। हर सेक्शन में कौन सा पार्ट्स किस तरीक़ा से लगा होगा, भले कंपनी का जो डिज़ाइन होता है कंपोनेंट्स बैठाने का वो भले अलग हो जाए, लेकिन वो साउंड सेक्शन है नहीं, यहाँ पे 2 लो LVR 2 लगना चाहिए, जिसको हम लोग कॉयल भी बोलते हैं, यहाँ पे 2 कैपेसिटर रहना चाहिए। तो इस टाइप का चीज़ जो है तो उसको वो लोग पूरा समझ गए, पूरा उनका माइंड में बैठा हुआ है। तो क्योंकि वो साल में 12 क्लास ले रहे हैं तो 12 बार वो देख रहे हैं, उसका सिवा जो मोबाइल रिपेयरिंग करते हैं उसको भी देख रहे हैं, तो उनका काम हमेशा सक्सेस होगा। तो आपका काम क्या होता है कि आप जब इंस्टीट्यूट से आते हैं ना, आपका पास सिर्फ चार्जिंग पिन, कॉम्बो, माइक ये सब लगाना आता है। ये सब काम जब आता है ना, आप इसी में बिजी रहते हैं सुबह से शाम। तब क्या होता है, आप देखे डब्बा में 2000 रुपया हो गया तो आप घर चले आए। घर आने के बाद क्या होता है कि आपको ये चीज़ महसूस होता है कि मैं आज 2000 कमा लिया। लेकिन 15-20 दिन 1 महीना का बाद अगर कोई CPU प्रॉब्लम आ गया, आपको फॉल्ट फाइंडिंग बहुत अच्छा आता है, आप फाइंड कर लिए। CPU को जब उठाए रिवॉल्व किए तो पता चला कि ट्रैक टूट गया, या तो ट्रैक अच्छा से भी उठा तो क्लीनिंग करने के बाद CPU बैठा है तो सेट ऑन नहीं हो रहा है, डेड हो गया। एक प्रॉब्लम था, दूसरा प्रॉब्लम आ गया। ये क्या होता है कि कॉम्बो रिपेयरिंग कंटिन्यू करने का कारण आपका जो हैंड स्किल है वो ख़राब हो गया। तो इस जगह में आपको क्या करना है ना, एक स्टाफ बैठाना है। एक स्टाफ बैठेगा तो वो कॉम्बो वगैरह रिपेयरिंग करेगा, आप हार्डवेयर पे ध्यान देंगे तो आपका हैंड स्किल जो है बहुत अच्छा होगा, रिपेयरिंग अच्छा होगा। तो इसलिए IC लेवल का काम खाली जानने से नहीं होता है, उसका साथ ट्रेसिंग भी जानना ज़रूरी है। और कंपोनेंट्स का बारे में नॉलेज तो मेरा कहने का हिसाब से रोज़ कंपोनेंट्स का बारे में एक बार पढ़ के सोना चाहिए, तब 1 महीने के बाद देखिएगा आपको हर चीज़ मालूम हो जाएगा। जैसे आज मैं एक साउंड सेक्शन के बारे में बताया, यही साउंड सेक्शन अगर आप अपना बर्नियो निकाल के खुद एक डायग्राम बनाएंगे, खुद 2-4 बार देखेंगे, जब भी आपका पास साउंड का प्रॉब्लम आएगा ना, फट से बना लेंगे। आज तो मैं मीडिया टेक के बारे में बताया, फिर नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो क्वालकॉम का साउंड सेक्शन के बारे में आएगा। और एक चीज़ मैं छोड़ दिया था, कुछ ऐसे ऑनलाइन क्लासेस है जहाँ पे क्या होता है ना, बहुत सारा लड़का एक ही दफ़े बैठ जाता है। उस बैच में कुछ ऐसा होता है कि मान लीजिए 100 लड़का है, 100 से 20 लड़का को कुछ मालूम नहीं है, वो कुछ जानने का कोशिश करते हैं। और कुछ लड़का है जो कि ऑफलाइन ऑनलाइन बहुत सारा जगह में किए हैं, उनको कुछ मालूम है लेकिन वो दूसरा को क्लास करने का मौका नहीं देते हैं, वो हमेशा उल्टा पुल्टा क्वेश्चन पूछते हैं। और कुछ जन है जो कि शांत बैठते हैं। ऐसे में क्या होता है, जिसको कुछ मालूम नहीं रहता है ना, वो कंपोनेंट्स को स्किप कर देता है। जैसे जिसका काम है थोड़ा सा 19-20 का क्वेश्चन पूछना, वो हमेशा पहले पूछेगा कंपोनेंट्स में तो हमको सब मालूम है, आप क्यों पढ़ा रहे हैं। पढ़ाना है तो जो हमको मालूम नहीं है वो पढ़ाइए। तो उस टाइप का जगह में क्या होता है, जिसको कंपोनेंट जानना रहता है वो भी चला जाता है, उसको भी और कंपोनेंट्स के बारे में मालूम नहीं है। आज जो मैं साउंड सेक्शन पढ़ाया, इसमें आप गौर कीजिए, सिर्फ कैपेसिटर को बजर मोड में चेक करना ही इसमें कुछ नहीं है, GR का बारे में जानना भी बहुत कुछ है। और GR को जानने के लिए किस किस जगह से GR आ जाता है उसको भी जानना भी बहुत ज़रूरी है। तो कहीं ना कहीं GR को समझने के लिए कंपोनेंट्स किस जगह में, किस टाइल, किसी डिज़ाइन में लगा है वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कंपोनेंट्स का बारे में जानना ज़रूरी है या सिर्फ फॉल्ट फाइंडिंग का बारे में जानना ज़रूरी है। आपका कमेंट का बहुत जल्दी इंतज़ार भी रहेगा, इसका बारे में ज़रूर बताया। साउंड सेक्शन का बारे में मैं जो डिटेल्स बताया, आखिर लास्ट में सब कुछ करने का बाद क्यों फेल होता है, आपको ये वीडियो एक बार पूरा बढ़िया से देखने का बाद आप फिर ज़रूर बताइए। आपका पास में कोई साउंड का प्रॉब्लम आया है जो कि रिटर्न चला गया, क्या ये वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि नहीं अब वो सेट मेरा बन पाएगा, दोबारा का भी उस टाइप का फॉल्ट आएगा। तो फिर मिलेंगे क्वालकॉम का एक साउंड का बारे में, फिर धीरे धीरे चलेगा। अगर आपको लगता है कि नहीं हम एक बार कंपोनेंट्स का बारे में जानना ज़रूरी है,
आप अगर कमेंट करेंगे तो मैं कंपोनेंट्स के बारे में भी बताऊंगा, और मैं जो कंपोनेंट्स के बारे में बताऊंगा अलग जो कोई बताता है उससे ज़रूर अलग ही बताऊंगा। और मेरा काम है कि आपको इस धारा से समझाना कि आपको समझ में आए। जैसे बजर मोड में तो कैपेसिटर हर कोई चेक कर लेता है, कोई फेराड मोड में भी चेक करता है, कोई डायोड मोड में भी चेक करता है, डायोड मोड में रख लिया फिर उसी में कर लेता है। तो हर कोई अलग अलग तरीक़ा से चेक करता है। तो मैं भी जो बताऊंगा मैं भी तो वही बताऊंगा। मैं तो बताऊंगा कि बजर मोड में आप कैपेसिटर चेक कर ले रहे हैं तो बस उससे ज़्यादा और कुछ मत करो, मैं तो वही बताऊंगा। क्योंकि कंपोनेंट्स को समझने के लिए आप कंपोनेंट्स के बारे में कितना भी समझिए, जब आप बोर्ड में चेक करेंगे ना तब आप डायोड मोड और बजर मोड ही यूज़ करते हैं और कोई यूज नहीं करते हैं। तो इसलिए हमको समझना है कि कंपोनेंट्स किस लाइन में किस डिजाइन में लगा हुआ है, कंपोनेंट्स किस लाइन में किस डिजाइन में लगा हुआ है, ताकि हम जैसे यहाँ पे जो डिवाइडेड सर्किट बना है, ये डिवाइडेड सर्किट में क्यों जीआर बढ़ जाता है उसको अगर हम समझ लेंगे तब हम कंपोनेंट्स का बारे में जो भी जानकारी है डायोड मोड और बजर मोड में हम सब काम कर लेंगे। तो लेकिन जिसको कंपोनेंट्स का बारे में मालूम नहीं है वो ऑनलाइन क्लास चलने का टाइम में ऑनलाइन में हमेशा ध्यान दे कि कंपोनेंट्स का बारे में पूरा जानकारी ले, ताकि हर जगह का जीआर का बारे में आपको पता चले। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो।